बदलते मौसम का असर सबसे पहले बच्चों की सेहत पर पड़ता है। बच्चों की इम्यूनिटी कमजोर होने की वजह से सर्दी खांसी जैसी समस्याएं उन्हें सबसे ज्यादा परेशान करने लगती हैं। अगर आप भी अपने बच्चों को खांसी शुरू होते ही घर में रखा कफ सिरप पिला देती थी तो अब ऐसी गलती बिल्कुल ना करें। नमस्कार, मैं वर्षा और आज हम बात करेंगे हाल ही में मध्य प्रदेश के छिंदवाड़ा और राजस्थान में कथित रूप से कफ सिरप पीने से 11 बच्चों की मौत की खबर सामने आई है, जिसके बाद केंद्र सरकार ने एडवाइजरी जारी करते हुए 2 साल से कम उम्र के बच्चों को खांसी और सर्दी की दवाइयां नहीं देने के लिए कहा है। आशंका जताई जा रही है कि बच्चों को दी गई खांसी की दवा का संबंध उनकी मौत से जुड़ा हुआ हो सकता है। इस मामले की गहराई से जांच करने के लिए कहा गया है। एमपी, राजस्थान और अब यूपी में जहरीले कफ सिरप से बच्चों की मौत की खबर सामने आई है। मध्य प्रदेश के छिंदवाड़ा जिले में 14 बच्चों की मौत हुई, जिसकी वजह कोल्ड ड्रिफ्ट नामक कफ सिरप को माना जा रहा है। बच्चों की मौत गुर्दे फेल होने से हुई है, जो सिरप में मौजूद जहरीले रसायन डायएथिलीन ग्लाइकोल के कारण हुआ है। डीईजी एक औद्योगिक रसायन है जो शरीर के लिए बेहद विषैला होता है और इसे दवा में मिलाना कानूनन अपराध है। एमपी में 14 बच्चे, छिंदवाड़ा में 2 बच्चे, राजस्थान के भरतपुर में 2 बच्चों की मौत की खबर सामने आई है, जिसके बाद यूपी सरकार ने भी अब जांच के आदेश दिए हैं और संबंधित सिरप की सीजिंग करना शुरू कर दिया है। डॉक्टर प्रवीण सोनी, जिन्होंने कोल्ड ड्रिफ्ट सिरप को बच्चों को दिया था, उन्हें गिरफ्तार कर लिया गया है। उन पर लापरवाही और गैर कानूनी दवाएं देने का आरोप लगे हैं। कोल्ड ड्रिफ्ट सिरप बनाने वाली कंपनी श्रीसेन फार्मास्यूटिकल पर केस दर्ज हो चुका है। सिरप के बैच नंबर SR13 में डीईजी की मात्रा 48% पाई गई है, जो जानलेवा है। मध्य प्रदेश सरकार ने 12 सदस्यीय एसआईटी टीम बनाई है, जो तमिलनाडु जाकर कंपनी की जांच करेगी। सेंट्रल ड्रग स्टैंडर्ड कंट्रोल ऑर्गेनाइजेशन ने 6 राज्यों में 19 फार्मा कंपनियों की जांच शुरू कर दी है। एमपी सरकार ने मृतक बच्चों के परिवार को 4 लाख रुपए की सहायता दी है। राजस्थान सरकार ने 20 से अधिक सिरप बैचों को बैन कर दिया है और डॉक्टरों को विशेष चेतावनी जारी की है। यूपी सरकार ने भी ड्रग विभाग को जांच के आदेश दिए हैं और संदिग्ध सिरप को जब्त करने का भी आदेश दिया है। दरअसल तमिलनाडु के सुरक्षा एवं औषधीय प्रशासन ने कांचीपुरम की श्रीसेन फार्मास्यूटिकल द्वारा निर्मित कोल्ड ड्रिफ्ट कफ सिरप के सैंपल लिए थे। इसमें खतरनाक केमिकल डायएथिलीन ग्लाइकोल पाए गए हैं। यह वही कफ सिरप है जिसके पीने से मध्य प्रदेश और राजस्थान के बच्चों की मौत हो गई है। बता दें कि कोल्ड ड्रिफ्ट कफ सिरप में मौजूद खतरनाक केमिकल की वजह से तमिलनाडु, मध्य प्रदेश और केरल सरकार ने इसे बैन कर दिया है और साथ ही कई राज्यों ने इसकी जांच के आदेश जारी कर दिए हैं। इस मौसम में कफ सिरप पिलाने से पहले आम जनता को जरूरी सावधानियां बरतनी चाहिए। बिना डॉक्टर की सलाह के कोई दवा ना दें, खासकर बच्चों को ओवर द काउंटर दवाएं देने से बचें। दवा की पैकिंग और बैच नंबर जरूर देखें। कोल्ड ड्रिफ्ट सिरप का बैच नंबर SR13 पूरी तरीके से बैन कर दिया गया है। दवा की एक्सपायरी और निर्माता कंपनी की जांच जरूर करें। बच्चों में लक्षण देखें तो तुरंत डॉक्टर से संपर्क करें, जैसे पेशाब में दिक्कत, सुस्ती, उल्टी, बुखार, सांस लेने में तकलीफ। सरकारी हेल्थ एडवाइजरी को जरूर फॉलो करें। सरकार ने कोल्ड सिरप पर विशेष चेतावनी जारी की है, खासकर 2 साल से कम उम्र के बच्चों के लिए उन्हें कफ सिरप ना पिलाई जाए। ये मामला सिर्फ एक राज्य तक सीमित नहीं है, एमपी, राजस्थान और अब यूपी तक फैल चुका है। ये दर्शाता है कि दवा की गुणवत्ता और निगरानी में चूक कितनी खतरनाक हो सकती है। आम जनता को अब अधिक सतर्क होने की जरूरत है, खासकर बच्चों के इलाज के लिए। धन्यवाद, हमारे साथ बने रहिए। हमारे चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। जय हिंद, जय भारत।